जिन लोगों को बार बार गला ख़राब हो जाता है, जिन लोगों का, और जिनको बार बार टॉन्सिलाइटिस हो जाता है, जिनको बार बार खांसी हो जाती है, जिनको बार बार जुकाम हो जाता है, जिनको बार बार कफ हो जाता है, कफ कोल्ड, और बार बार गले का दर्द होता है, गले में इन्फेक्शन कहते हैं उसको, आपको ये एजिथ्रोमाइसिन वगैरह सब खानी पड़ती है। तो इसलिए वो लोग क्या करें ताकि उनको अंग्रेज़ी दवाई ना खानी पड़े। आपको एक बहुत अच्छा व्यायाम बताता हूँ। आप ऐसे करके बैठ जाएं, घुटने टेक करके वज्रासन में बैठ जाएं। पहले वज्रासन में बैठ करके इन हाथों को ऐसे टेक लें, और ये जो आपके पैर हैं इनको जितना चाहे घुटनों को फैला लें, हाथों को ऐसे करके लगा करके ज़मीन पर टेक लें। अगर कमर को झुकाएं, आगे को, कमर को नीचे को झुकाएं धनुष के आकार की, और गर्दन को ऊपर को, आकाश को, आँखों से आकाश को देखें, मुंह पूरा खोलें, जीभ बाहर निकालें। सिंहासन, इसको सिंहासन कहते हैं। ये आपके पूरे गले की नसों को खोल देगा, आपकी छाती में, गर्दन में और इन एरियाओं में सारा नया जोश, नई उमंग, नई ऊर्जा हो जाएगा। इसे आप अकेले